कुकुर जी, इतनी बड़ी फौज लेकर आखिर कहां निकल पड़े हो? न्याय मांगने हम सब मिलकर आवाज उठाएंगे। हम तो सीधे थाने जा रहे रिपोर्ट लिखवाने। अब और सहा नहीं जाता। अपनी इज्जत का मजाक अब और नहीं बनने देंगे। अरे ऐसा क्या हो गया? क्या बताएं, इस मोहल्ले की लुगाइयों ने जीना मुश्किल कर दिया है। उनका मर्द रात को दारू पीकर घर आता है और वो चिल्लाने लगती है, लो आ गया कुत्ता दारू पीकर। अब पिए उनके मर्द और बदनामी हमारी हो, ये कहां का इंसाफ है? बस अब बहुत हो गया। हमें न्याय चाहिए, पूरा इंसाफ चाहिए। इंसाफ चाहिए, हाँ हाँ इंसाफ चाहिए। चलो सब कुकुर चलो।